stage of Kisaan Mazdoor Sangharsh Committee. I do need to present the tent. Just our वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। संगत जी गाजीपुर बॉर्डर जिथे अज बहुत ही भारी मात्रा च मीह पिया उत्थे जिथे कि स्टेज के थल्ले सारे ही पानी भर चुके है। तुसीं देख सकते हैं किवें प्रबंधक सारे स्टेज ते खड़े हुए ने। देखो एक दूसरे ਨੂੰ बस हलाशेरी देई जाते हैं भी बचो, जिन्ना बच हुंदा बचो। बहुत चढ़ती कला है ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ। मैं कुछ हाँ सारे गाजीपुर बॉर्डर तो ये सारी वीडियोज़ आ रही ने हुणे एट प्रेजेंट। सब जो कि लोगों के कंबल पानी सारा भर चुकिया है, इतने पानी निकलन का थां भी नहीं हैगा।